हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम अस्मिता है और आज हम देखेंगे वॉवेल ई के साउंड्स। तो वॉवेल ई के दो साउंड्स है, शॉर्ट साउंड और लॉन्ग साउंड। शॉर्ट साउंड का मतलब होता है साउंड ऑफ लेटर। तो लेटर ई का साउंड है ए। एग्जाम्पल एग, एलिफेंट। और लॉन्ग साउंड का मतलब होता है नेम ऑफ लेटर। तो लेटर ई का नेम है ई। एग्जाम्पल ईट, ईगल। यहाँ पर हम लेटर ई को ई कहते हैं जो कि उसका लॉन्ग साउंड है। तो ई का शॉर्ट साउंड है ए और ई का लॉन्ग साउंड है ई। अगर आपको लेटर्स के शॉर्ट साउंड पता नहीं है तो आप मेरा लर्न कंप्लीट फोनिक्स ये वीडियो देख सकते हो। उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, तो प्लीज़ आप उसको चेक कीजिए। अब हम देखेंगे लॉन्ग साउंड ऑफ ई। अगर किसी वर्ड में वॉवेल डायग्राफ डबल ई ए और साइलेंट ई आता है तब हम ई का लॉन्ग साउंड यूज़ करते हैं। तो चलो हम उसके एग्जाम्पल्स देखते हैं। फर्स्ट टाइप एग्जाम्पल है सी डीप। अगर किसी वर्ड में डबल ई आता है तो हम पहले ई का लॉन्ग साउंड जो कि ई है वो यूज़ करते हैं और जो दूसरा ई है उसे हम साइलेंट रखते हैं। इसलिए हम वर्ड सी को ई सी ऐसे रीड करते हैं और वर्ड डीप को ड ई प डीप ऐसे रीड करते हैं। सेकेंड टाइप एग्जाम्पल है सीट, क्रीम। यहाँ पर ई ए वॉवेल डायग्राफ्स आया है। अगर किसी वर्ड में ई ए वॉवेल डायग्राफ्स आते हैं तो उसमें से ई का लॉन्ग साउंड यूज़ करते हैं और वॉवेल ए को हम साइलेंट रखते हैं। इसलिए हम वर्ड सीट को स ई ट ऐसे रीड करते हैं। यहाँ पर हम ई का लॉन्ग साउंड ई यूज़ करते हैं और वॉवेल ए को साइलेंट रखते हैं। और क्रीम को क्र ई म क्रीम ऐसे रीड करते हैं। थर्ड टाइप साइलेंट ई वर्ड्स। एग्जाम्पल्स है दीज, थीम। अगर किसी वर्ड के एंड में लेटर ई है और उसके आगे एक कॉन्सोनेंट और उस कॉन्सोनेंट के आगे अगर कोई वॉवेल है तो उस वॉवेल का हम लॉन्ग साउंड यूज़ करते हैं और उसी को हम साइलेंट ई वर्ड बोलते हैं। इसलिए हम वर्ड दीज को द इज दीज और थीम को थ ई म थीम ऐसे रीड करते हैं। यहाँ पर हम फर्स्ट ई का लॉन्ग साउंड यूज़ करते हैं और लास्ट का जो ई है उसको हम साइलेंट रखते हैं। तो ये थे वॉवेल ई के साउंड्स। बाकी वॉवेल्स पर भी मैंने वीडियोस बनाई हुई है, तो उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, तो प्लीज़ उसे चेक कीजिए। इफ़ यू लाइक माई वीडियो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। थैंक यू फॉर वॉचिंग।